मोबाइल ऐप पर एसी पर विशेष ऑफर। मतलब है जगह भाई उड़ी का है ना कि ऐसा सस्ती हुई जरा लगावा, सस्ती हुई जरा लगावा, यूँ सस्ती काली भीन क्या है। मतलब स्टॉक निकालना इनके वास्ते ऊपर निकाली हूँ। सैमसंग 1 टन केवल 33,800 रुपये की है। सैमसंग 1.5 टन 36,900। सैमसंग 1.5 टन वाईफाई 38,500। सैमसंग 2 टन 51,900। वोल्टाज 1 टन 29,500। TCL 1.5 टन 31,499 केवल और केवल मोबाइल ऐप पर मिली जाने और कटे कौन मिला रेट पूरे इंडिया में। तो विजिट करो मोबाइल ऐप। थोड़ा रिपेयर रोकड़ी जाइए जो है ना, फाइनेंस कराता जगह थे जाने कराई लेता रोकड़ी वाला ही बचे जगह भाई है वो आगे ज़्यादा कंजूस फाइनेंस वाला बेचारा लेगा। राम राम।